हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने टेक्नो स्पार्क गो 2024 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज आएगा ये वाला, इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होकर ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से। अब देखिए दोस्तों, आपको अगला काम करना है क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का स्टेटस बार ओपन करना है। अगर आपका मोबाइल फ़ोन अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो इसे साइलेंट मोड से हटा के रखना है। अगर आपका मोबाइल फ़ोन का ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो आपको अपने ब्लूटूथ को भी बंद रखना है। और यहाँ पर अगर आपके मोबाइल फ़ोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू है तो इस एयरप्लेन मोड को आपको बंद करके रखना है, ठीक है ना। तो दोस्तों, ये जो मैंने आपको 3 सेटिंग बताई है, तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहती है ना तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो इन्हें सेटिंग को आपको तीनों को बंद रखना है। इन्हें आपको तभी चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, बाकी समय इन्हें बंद करके रखना है, ठीक है ना। अब देखिए, अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, तो इससे हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ छोटी-मोटी कमियाँ आने लगती हैं। तो फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। सबसे पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू करना है। इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में कंटिन्यू पे टैप करना है। आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना। अब दोस्तों, अगला काम ये करना है कि आपके फ़ोन का जो स्पीकर होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ़ करना है। होता क्या है कि मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो ध्यान रखिएगा, हल्के हाथों से साफ़ करना है, ज़्यादा ताकत या दबाव नहीं लगाना है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं, स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ़ करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद आपको फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों, मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने हैं, इससे आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फोन के ना सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में अभी तक जितने भी सॉल्यूशन बताए ना वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए, ठीक है। इस बात का ध्यान रखना है।